इनके ना कान में एक कुछ 5 साल पहले जख्म हुआ था, उसका ऑपरेशन किया था, लेकिन बोल रहे हैं कि कुछ टाइम बाद फिर से वो जख्म होने लगा और बोलती है जैसे मैं कलीसिया में आती हूँ और पास्टर को बताया कि फिर से वो जख्म हो रहा है और जख्म तो ठीक है, साथ में उनको सांस लेने में भी प्रॉब्लम हो रहा था। और जैसे ही पास्टर से प्रार्थना करवाया और पास्टर ने जैसे ही बोला कि नहीं फिर से जख्म नहीं आएगा, बीमारी नहीं आएगी, बहन ने कबूला और कहा प्रभु हाँ तेरा सेवक बोल रहा है तो मुझे कोई बीमारी नहीं आएगी, कोई जख्म नहीं आएगा। और जैसे ही घर गए और कुछ दिन हो गए, वो बोल रही है वो जख्म पूरा सूख गया है और मैं एकदम ठीक हो गई हूँ और मुझे सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं है। सारा गौरव परमेश्वर को देते हैं। Praise the Lord. You see the power of